हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे लीकफ टेबलेट के बारे में। तो चलिए जानते हैं लीकफ टेबलेट का क्या उपयोग होता है। सूखी खांसी में, गले में जलन या खुरखरापन हो, नाक बंद हो या बहती हो, सर्दी जुकाम के लक्षण हो, गले में एलर्जी वाली खांसी हो, इन सब में अच्छा काम करता है। तो लीकफ टेबलेट कैसे काम करती है? खांसी को रोककर मदद करती है, सर्दी व एलर्जी में काम करता है, नाक बंद हो या बहती हो उसमें काम करता है। इसको कैसे लेना है? दिन में एक बार डॉक्टर के सलाह के अनुसार लिया जाता है। यह टेबलेट बच्चों के लिए नहीं होता है, बच्चों के लिए सिरप आता है। तो ये रही लीकअप टेबलेट के बारे में। ऐसी हेल्थ टिप्स वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल DRX रंजीत हेल्थ केयर को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर जरूर करें। धन्यवाद।